हाथ मुंह धोने के बाद अब करते हैं नाश्ता। और अभी आप देखोगे थोड़ा थोड़ा सा धूप आने की संभावना लगती है, शायद थोड़ा मौसम अच्छा हो जाएगा। लकड़ियाँ वगैरह, सुबह आग जलाने का समय। ऐसी होती है मॉर्निंग की शुरुआत। हो जाएगा हो जाएगा बहुत है। तोड़ के लगेंगे ना चीर के यार बड़ा आसानी कहन भाई तेल रात तो और अब टाइम है छोटे छोटे इन बकरियों के बच्चों को अलग करने का, क्योंकि वो ऐसी चट्टान पे और ऐसी डेंजरस जगह जाते हैं जहाँ से कि उनको खतरा हो सकता है, इसलिए उनको घर पे रखा जाता है। अब ये सब यहीं रखेंगे ना इनको, अब सब इनको यहीं रखेंगे ना। खाए बघा माल करा चलो जी चुप अब ये शाम तक इसी के अंदर रहेंगे यहाँ। और अभी देखिए यहाँ पर भेड़ों को अलग किया जा रहा है, और जो दूसरी माउंटेन गोट होती है उनको बिल्कुल सेपरेट किया जा रहा है, 2 झुंडों में बांटा जा रहा है यहाँ पे। क्योंकि जो भेड़ होती है वो ज़्यादा एक्सपर्ट नहीं होती है क्लाइंबिंग के लिए, इसीलिए जो दूसरी वाली बकरियाँ इनको बोलते हैं माउंटेन गोट, ये बहुत एक्सपर्ट होते हैं चढ़ने में। तो जो डिफ़िकल्ट टेरेन है और जो डेंजरस जगह है वहाँ ये जाएंगी और अपना घास वगैरह खा सकती है, तो इसलिए अलग ग्रुप में जाएगी। और जो भेड़ वगैरह रहेगी वो अलग ग्रुप में जाएगी यहाँ से। ये एक छोटा सा बदमाश भाग गया था और ये ग्रुप में चला गया था। अभी इनको अलाउड नहीं है ऊपर ग्रुप में जाना, तो ये था भाग के चले गया था नहीं। अब इसको नीचे वापस वहीं रखेंगे बेस में। तो ये बदमाश भाग गया था ग्रुप से, अब इसको यहीं रख देंगे। अब
अब सुबह अब शाम को जा करके इनको खोला जाएगा जब इनकी माँ आ जाएगी जंगल से। अभी तो बकरियां देखो कितना ऊपर चली गई है। इससे पहले भी मेरे को लगता है पूरे एक दिन में ये कम से कम कई सारे किलोमीटर चली जाती है, एक पहाड़ से दूसरे पहाड़, वहाँ से वहाँ। अभी हम पीछे वाली वैली में थे और अभी फिर से देखिए इधर आ गई है, तो अभी उनको वहाँ से उस तरफ को लेके जाना पड़ेगा। अभी तकरीबन 4-5 बज गए हैं और इतने शाम को आते आते पता चलता है कि कितना टायरिंग जॉब है, क्योंकि बकरियां एक वैली से दूसरी वैली से तीसरी वैली, और शेपर्ड को देखते रहना पड़ता है कि ये किस डायरेक्शन में जा रही है, किस वैली में भेजना है, और कोई बकरियां कम भी नहीं हो, सब कुछ देखते रहना पड़ता है। ये काफ़ी टफ जॉब है और बहुत ही ज़्यादा थका देने वाला जॉब है ये, इसीलिए मैं इनको हमेशा सुपर ह्यूमन बोलता हूँ। सारा दिन बकरियों के पीछे घूमने के बाद अब हम लोग अपने बेस में पहुंच चुके हैं और देखो पूरे दिन की फिजिकल एक्टिविटी के बाद क्या हाल होता है। शायद अभी तो थोड़ा लाइट कम हो गई है तो इसलिए आप देख नहीं सा रहे हैं कितना पसीना आ रहा है। ये देखो पूरे दिन भर की थकान के बाद अब खाना वगैरह बनने लगा है। अच्छा बॉलीवुड नहीं आप लोग घर से आए होंगे? हाँ मैं ओली में रहता हूँ ना, अच्छा उधर ही से आया मैं। पिछले 2 साल बीच में नहीं आ पाया, हाँ। उससे पहले भी आया। दुकान कौन है बाजार में? होटल थी ना ओली ओली है ना, बड़ा भी स्टार्ट का है ओली जहाँ से ये परसारी की तरफ जाती है ना, टीवी टावर बोलते थे वहाँ। टीवी टावर जैसे वो बैंड है ना, वो बैंड के बीच में है मेरा होटल। बाकी मेरे को पता नहीं क्यों बचपन से ना बकरी वालों से बहुत लगाव है, क्योंकि मेरे नाना जी कहानी सुनाते थे ना, तब तनु याद है रे। तो बचपन से वो याद है। जब भी मौका मिला, अब जब जाके थोड़ा टाइम मिला तो जा करके जो कहानी उन्होंने सुना रखी ना, सही बात, कि हमको ऐसा खाना नहीं मिलता था, हम इतने दिन ऐसे रहते थे, बारिश में भीगते थे, पानी में रहता, कपड़े सारे गीले हो रखे, कई बार कह के खाना बनाने की भी हिम्मत नहीं रहती थी, वो गीले कपड़े में यूं ही कह के ऐसे हो जाते थे, जैसे तैसे आंख बंद करा नींद क्या लेट गए, फिर उठे, अगर बारिश है तो वैसे ही, नहीं तो धूप हुई तो तब जरा सूखे। अब इनके साथ तो चल नहीं है, तो वो सारी कहानी सुन रही तो थोड़ी बोलता क्या तेरे को बुखार है, हमने तो जाना है भाई। इतने बड़े जानवरों की सबकी जिम्मेदारी है, कैसे कितना कठिन तपस्या है नहीं है। रात चलना है 12 बजे को, 12 दिन रात तो कुछ है ही नहीं क्या, रोड में रात में 8 बजे से सुबह 8-9 बजे तक चलना ही चलना। और इधर ही देखो ना, तुम यहाँ जा रहे हो उधर जा रहे, अब भी पत्थर कैसा है। ये भाई ये मर जाते भाई, ड्रोन उठाने के लिए गए, ये तो हमारा 5 मिनट का काम था, आप लोगों ने पूरा जीवन है तो 1000 बार पत्थर ऊपर से तो सीधा का रोड से नीचे गए वो। ए पुड़ी माँ ए तखन कचवली छी यार। एक तो ये हो जाता है ना, इन पहाड़ में रह के कुदरत के इतने नजदीक रह के ना आदमी का दिल साफ हो जाता है। जी पक्का साहब। अब आपने देखा होगा बड़े बड़े ऋषि मुनि हुए इन्हीं पहाड़ में आए ना। सही बात, किसी को भी ज्ञान प्राप्त करने के लिए हर कोई यही आया। शंकराचार्य लगाओ, बड़े बड़े ऋषि मुनि तप करने के लिए कहाँ जाते हैं भाई, हिमालय मत। अब जो आदमी बकरी वालों का भी तो तप ही है, एक तपस्या है। और आज इतना घी डाला हुआ है इसमें। आज का शुभारंभ यही हुआ था। हाँ सारा दिखाओ सर। अब ये लोग तो इतना फिजिकल वर्क करते हैं तो इतना हजम हो जाता है,
हमको काम होता। जी जी जी। इतना पचाने के लिए तो बहुत शक्ति चाहिए। ना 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 फिर नहीं, भी कोशिश करेंगे। हल्की बात है बहुत साहब। धन्यवाद। और अब आज रात इधर रुका जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे इन्होंने बहुत बढ़िया बना दिया इधर। तो अब समय है बेस में सोने का आराम से। और आप देख लीजिए किस तरीके से जो शेपर्ड लोग अपने बेस में सोते थे, इस तरीके का उनका बेस रहता था। इस तरीके से स्टोन वगैरह को प्लेस करते थे, ऐसे चारों तरफ से एक सर्कल बनाते थे और ऊपर से प्लास्टिक डालते थे। मैं आपको दिखा देता हूँ। एक अलग सा एक्सपीरियंस रहा, और आज की नाइट भी एक अलग सी होने वाली है। अलग सा एक्सपीरियंस रहेगा किस तरीके से शेपर्ड लोग अपने बेस में सोते थे होंगे इतने छोटे से सीमित संसाधनों में। आगे से ये पूरा इस तरीके से खुला हुआ है यहाँ पे, तो ये भी एक अलग सा फन है। ये एक्सपीरियंस तो आप लोगों के साथ शेयर करना है। तो आपको ये ब्लॉग कैसा लगा आप कमेंट कीजिए और बताइए। आगे भी और भी अच्छे अच्छे ब्लॉग बनाता रहूँगा। ठीक है भाई साहब, बाकी खाली हाथ आए हम, कुछ लाए भी नहीं। भाई साहब बाकी नहीं क्या अरे अरे नहीं भाई साहब, ये आपका नहीं, ये बच्चों के लिए मिठाई। नहीं। अरे समझा करो प्लीज, समझा करो। अरे नहीं, खाली कुछ लाए नहीं, खाली खाली हाथ आए भाई साहब। अरे नहीं, ये मेरी तरफ से नहीं, ये खाली प्रसाद बच्चों के लिए प्रसाद बस खाली। ठीक है।